ये हमारे पास एक एम्पलीफायर बोर्ड है दोस्तों। ये हमारे पास एम्पलीफायर बोर्ड 4440 का एम्पलीफायर बोर्ड है। इसमें दोस्तों सारे कनेक्शन हमारे पहले से ही हमने इसमें कंप्लीट कर रखे हैं दोस्तों। इसमें जो दोस्तों फॉल्ट है, इसमें दोस्तों फॉल्ट है कि इसमें बेस टेबल नहीं चल रहा है, मतलब इसमें जो बेस टेबल होता है वो हमारे इसमें काम नहीं कर रहा है दोस्तों। तो उस फॉल्ट को आज हम इसमें पूरा सॉल्व करके दिखाएंगे दोस्तों, इसीलिए आप लोग वीडियो में पूरा लास्ट तक बने रहना। अगर आपकी प्रॉब्लम नहीं भी आ रही है तब भी आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। कोई कल को हो सकता है कि आपके पास भी कोई इस तरह का बोर्ड आए इसमें 4440 में बेस टेबल काम ना करे। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसे कि हमारे पास हमने इसके सारे कनेक्शन कर रखे हैं, लोग देख सकते हो दोस्तों। स्पीकर के वायर, ये हमारे स्पीकर के वायर है, और ये वाली हमारी यहाँ पे वॉल्यूम है, ठीक है दोस्तों। ये हमारे वॉल्यूम के वायर है, और ये हमारे बेस टेबल के यहाँ पे वायर हमने पहले से यहाँ पर अटैच कर रखे हैं। और दोस्तों ये आप जो दोस्तों रेड और ब्लैक दिख रही है, हमारे बैटरी के, और कार्ड भी हमने यहाँ पर अटैच कर लिया। अब दोस्तों हम सॉन्ग प्ले करते हैं, ठीक है दोस्तों। हमें तो 12 वोल्ट दे रहे हैं दोस्तों, ये हम 12 वोल्ट दे रहे हैं बैटरी के, ठीक है दोस्तों। अब हमने यहाँ पे इसे अटैच कर लेंगे। इसमें दोस्तों अभी हमिंग आएगी, हमिंग इसलिए आएगी क्योंकि प्लेट बिल्कुल अलग है, इसलिए आपको पहले हम चेक करा देते हैं। ये दोस्तों हमारा कार्ड ऑन हो गया दोस्तों। अब हम इसे प्ले करते हैं, ठीक है दोस्तों। हम इसमें सॉन्ग प्ले करते हैं। हमारी केबल सिर्फ दोस्तों वॉल्यूम काम कर रही है, बेस टेबल बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा दोस्तों। इसमें जो फॉल्ट है वो दोस्तों, इसमें फॉल्ट आया कैसे वो मैं आपको बता दूं। ये प्लेट हमारी जैसे कि जो रेडी वगैरह लगाते हैं दोस्तों, उन भाई के पास जो आइसक्रीम वगैरह बेचते हैं, तो उनकी खटर पटर में इसमें ये प्रॉब्लम आई, ठीक है दोस्तों। तो इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी दोस्तों, अगर आपकी कभी भी एम्पलीफायर में इस तरह की दिक्कत आती है, जैसे कि हमारे पास ये एम्पलीफायर है, इसमें दोस्तों इस तरह की दिक्कत हमें इसमें नहीं पता कहाँ पे क्या फॉल्ट है, ना इसे हम इसमें हम बोल्ट वगैरह चेक करके हम भी इसे पता नहीं कर सकते, ठीक है दोस्तों। तो इसको आपको प्लेट को ऑन रखना है। जैसे हमने यहाँ पे प्लेट ऑन रख ली, यहाँ पे वॉल्यूम थोड़ी फुल कर दी, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे हमने अपनी वॉल्यूम को फुल कर दिया, और यहाँ पे अपना सॉन्ग प्ले कर दिया। यहाँ पे थोड़ी सी आवाज में आपको सॉन्ग प्ले करना है, और आपको प्लेट इस तरह लेना है। यहाँ पे आपको सारे कंडेंसर चेक करना है, ठीक है दोस्तों। कोई कंडेंसर लूज ना होना चाहिए। जैसे हम यहाँ पर इसे चेक करेंगे, ये हमारा बिल्कुल सही है, ये वाला भी ठीक है। जैसे कि दोस्तों हमारे यहाँ पर दोस्तों हमारे ये वाला कंडेंसर जो है कि थोड़ा थोड़ा लूज नजर आ रहा है हमें, ठीक है दोस्तों। तो हम पहले तो इसे थोड़ा आवाज कम करते हैं। जैसे कि दोस्तों हमारे इसमें ये वाला जो कंडेंसर है ना, ये वाला कंडेंसर थोड़ा लूज हो रहा है, ठीक है दोस्तों। ये वाला कंडेंसर को थोड़ा लूज हो रहा है, तो आपको क्या करना है, वहां पे आपको जंपर कर देना है, ठीक है दोस्तों। जैसे हमें इसे अब पास से भी दिखा देता हूँ मैं, इसमें है क्या। कोई ऐसा होता है ना, कभी कभी आप लोग जब कभी भी एम्पलीफायर जब ठीक करते हैं दोस्तों, आपको वहां पर बोल्ट चेक करोगे, बोल्ट से आपको फॉल्ट नहीं मिलेगा दोस्तों। वहां पर आपके छोटे छोटे फॉल्ट होते हैं जो आपको उससे रिलेटिव होते हैं, वो आपको कंडेंसर वगैरह पीएफ वगैरह हिलाने से आपको वह फॉल्ट दिख जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों हमारा फॉल्ट क्या है, ओ इसमें दोस्तों जो हमारा ये वाला कंडेंसर है, जैसे कि इसमें जैसे हमारा ये वाला जो कंडेंसर है, ठीक है दोस्तों, ये वाला कंडेंसर हमारा जगह छोड़ गया। मतलब यहाँ पे हमारा इधर से हम देख रहे हैं, तो इधर से हमारा प्रॉपर ही टाँके लगे हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ से हमारा टाँकी बिल्कुल प्रॉपर हमें पूरी बढ़िया करके नजर आ रहा है, जैसे कि हमारा टाँका जैसे लगता है, ठीक है दोस्तों। हमें इसमें क्या करना है, सिर्फ सिंपली इस तरह से हम इसमें जंपर, मतलब इसे हम कर देंगे, ठीक है दोस्तों। आप मेरा सॉन्ग चेक करेंगे कि हमारे ये बज रहा है नहीं बज रहा, ठीक है दोस्तों। हमारा बेस टेबल इसमें काम कर रहा है नहीं कर रहा, हम इसे फिर से दोबारा चेक करेंगे। पर आपको ये फॉल्ट तभी देखने को मिलेंगे जब आप इस तरह से कोई भी अगर आपकी प्रॉब्लम हो, तो आप इस तरह से हिला के चेक करना। आपकी प्रॉब्लम कुछ हद तक सॉल्व हो जाएंगी, कुछ हद तक आपकी प्रॉब्लम तब भी सॉल्व हो जाती है। आप मिट्टी तेल से लेना, पूरी प्लेट को साफ कर देना। अगर ज्यादा पुरानी हो गई तब भी आपकी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, बेस टेबल काम नहीं कर रहा। हम इसमें सॉन्ग प्ले करके पहले हम चेक करते हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम आपको बताते हैं। लूज हुआ था दोस्तों, वो दोस्तों हमने यहाँ पर पूरा सा ही छोड़ के हमने इसे यहाँ पर जंपर कर दिया, ठीक है दोस्तों। ये हमने पूरा ही यहाँ पर जंपर कर दिया। अगर दोस्तों आपका कोई सा भी एम्पलीफायर, अगर आप 4440 में आपको कोई सा भी एम्पलीफायर उसमें अगर बेस टेबल आपका काम नहीं कर रहा, तो दोस्तों मेरी राय यही है दोस्तों, आप लोग एक बार प्लेट को ऑन करके सॉन्ग प्ले करके आप कंडेंसर को इस तरह से हिलाएंगे, तो आपकी हो सकता है प्रॉब्लम 100 में से 95% तो आपको 100 में से वह प्रॉब्लम वहीं से निकलेगी, ठीक है दोस्तों। कोई इसमें ज्यादातर कोई फॉल्ट होने वाली कोई चीज नहीं होती, ना ही कोई चीज खराब होने वाली होती। इस चक्कर ज्यादातर कंपोनेंट हमारे लूज होते हैं, तभी हमारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर आपको दोस्तों बेस काम ना करता हो, उसकी प्रॉब्लम भी दोस्तों कंडेंसर ही या पीएफ ही होते हैं, ठीक है दोस्तों।
अब दोस्तों हम इसकी आपको चेक करके दिखा दें कि इसमें हमारा बेस टेबल काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। चलिए दोस्तों हमारा सॉन्ग प्ले करके हम आपको चेक करके दिखा दें। ये हमने सॉन्ग प्ले कर दिया, अब आप चेक। ये देखो हमारा बेस भी इसमें आ रहा है, ये दोस्तों हमारा संचार है। आई होप दोस्तों आप लोग वीडियो लाइक कमेंट एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। और हो सके दोस्तों आपके आस पड़ोस में किसी भाई का घर 44 से एम्पलीफायर है, उसमें एम्पलीफायर प्रॉब्लम है, तो उसे आप वीडियो शेयर कर देना, उसे ही पता लग जाएगा कि बेस टेबल से कहाँ से फॉल्ट आता है जब बेस टेबल हमारा काम नहीं करता। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट में। बाय बाय दोस्तों।